देखो जी 4 चपेरे पानी भर चुका है जी। बूनी नदी टांगरी वाला पल टूट चुका है जी। और देखो उधर गुरुद्वारा साहब। और देखो जी रास्ते च ये सारी बैल गड्डियां रुक चुकी ने। 4 चपेरे रास्ता बंद हो चुका है जी। आने जाने वाले बंदे रुक चुके ने। आ देखो जी बिट्टू सिंह जी वीडियो बना रहे ने। ये देखो जी पानी का कहर कितना पानी। ठीक है भाई ठीक है। कितना पानी नहीं जाएगी भाई, इतने पानी में कहाँ जाएगी। पिंडा का संपर्क